आपकी वॉशिंग मशीन में भी है अगर इस प्रकार की दिक्कत, तो आप भी केवल 10 मिनट के अंदर इसको ठीक कर सकते हैं हमेशा के लिए। ये बिल्कुल स्मूथ तरीके से चल रहा है। दोस्तों अगर आपके घर के अंदर भी है कोई वॉशिंग मशीन और उसके अंदर जब आप कपड़े धोते हैं तो उसके अंदर से कभी किसी प्रकार की आवाज आती है, कभी किसी प्रकार की, कभी घड़घड़, कभी तड़तड़, कभी पड़पड़, और कभी आपकी मशीन लोड लेती है, कभी नहीं लेती है, या उसकी स्पीड आपको लगता है कि कुछ कम हो गई है, तो आप उसको केवल 10 मिनट के अंदर ठीक कर सकते हैं, जैसे आज हमने ये वॉशिंग मशीन ठीक किया। तो दोस्तों इस मशीन को ठीक करने के लिए, इसका कोई सामान स्पेयर पार्ट्स लाने के लिए आपको सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि आखिर इसके अंदर खराब क्या है, क्या कमी है जिसकी वजह से कि हमारी वॉशिंग मशीन के अंदर से इस प्रकार से आवाज आने लग जाती है, हमारी मशीन जो कि लोड नहीं लेती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं रामू प्रसाद और आप हैं मेरे चैनल एसी सॉल्यूशन पर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सबसे लास्ट में चैनल सब्सक्राइब आप सबसे पहले कीजिए, अनसब्सक्राइब मत कर देना दोबारा सब्सक्राइब करके, ठीक है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों यही है वो वॉशिंग मशीन जिसके अंदर की मतलब इस तरह से आवाज़ आ रही है, घड़घड़ तड़तड़ पड़पड़ की। तो चलिए आपको विस्तार से हम इसको चेक करवा के दिखाते हैं। इसकी जो दोस्तों ड्रायर की मोटर है ये तो बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम ऐसे कैसे बंद कर देंगे, और इस मोटर को जब हम खोल करके देखते हैं और इसको जब हम ओपन करते हैं ओपन करके जब इसको ऑन करते हैं दोस्तों, तो इसके अंदर से देखिए कैसी आवाज़ आती है। तो इसका जो ये पल्सेटर है कितनी बुरी तरह से कांप रहा है देखिए, और इसके अंदर कैसी आवाज़ आ रही है और पूरी मशीन हिल जाती है, देख सकते हैं पूरी मशीन हिल रही है। अब देखिए इसका पल्सेटर है कितना इसके अंदर प्ले है, इसको आपको इस तरह से हिला के देखना है इसके अंदर प्ले कितना है, ठीक है। अब देखिए बहुत ज़्यादा प्ले है, और इसके अंदर जो कपड़ा डालते हैं लोड पड़ता है तो एक तरफ ही मतलब दबने लग जाता है, ठीक है। ऊपर अगर खींचते हैं तो ऊपर तो प्ले थोड़ा बहुत रहता है, और इसी तरह से आपको नीचे भी इसको चेक करना है, नीचे भी प्ले है क्या। तो नीचे में आप देखेंगे नीचे में कोई प्ले नहीं है, लेकिन इसकी जो बेल्ट है दोस्तों थोड़ी सी लूज है, लेकिन बेल्ट से आपके इस पल्सेटर के ऊपर कोई भी बुरा असर नहीं पड़ता, जिसकी वजह से कि इसमें आवाज़ आने लग जाएगी या इसका मतलब कुछ खराब हो जाएगा। तो दोस्तों ये कमी होती है, जैसे कि इसका जो पल्सेटर के नीचे जो एक बुश लगा हुआ होता है, वो बुश हमारा मतलब एक गरारी टाइप से होती है जो हमारे नीचे की सापट के साथ में कनेक्ट होती है, ठीक है, यानी उसके अंदर फंसी हुई होती है। तो उसको आपको खोल करके देखना चाहिए कहीं उसकी गरारियाँ टूट तो नहीं गई हैं, फ्री तो नहीं हो गया। तो उसको आपको इस प्रकार से खोल लेना है, और खोलने के बाद में सबसे पहले आपको सापट को देखना, क्योंकि सापट की जो ये आपकी जो गरारी है, ये जो घाट है, ये चौरस टाइप में है, किसी किसी में गोल होता है, तो इसके अंदर कोई कटा हुआ तो नहीं। तो देख सकते हैं ये कटा हुआ नहीं है, लेकिन इसके अंदर प्ले बहुत ज़्यादा थे, ठीक है। प्ले होने की वजह से किनारे में भी ये कट गया है कि हमारा पल्सेटर लग करके है, और ऊपर नीचे प्ले है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ऐसे मतलब वैसे प्ले नहीं होना चाहिए। और इसके बाद आपको इसका जो पल्सेटर है इसकी उसको भी आपको चेक करना है, इस प्रकार से ऊपर से आप खोल के मतलब उल्टा करके देख लीजिए है। देखिए ये जो चौरस टाइप में दिखाई दे रहा है, ये भी कट जाता है कई बार, लेकिन यहाँ पे ये कटा हुआ नहीं है। लेकिन इसकी जो ये सापट है दोस्तों, ये जो इसके अंदर प्ले है ये इसके अंदर कट गया है। तो इसमें दोस्तों क्या दिक्कत है चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों इस प्रकार से अगर आपकी वॉशिंग मशीन के अंदर दिक्कत होती है तो निश्चित है कि आपका जो वॉशिंग मशीन है इसका गियर बॉक्स खराब हो गया है। लेकिन इसके अलावा अगर आपको और कुछ लगता है और कुछ चेक करना है, तो कई बार नीचे की जो पुल्ली लगी होती है बेल्ट के साथ में, मोटर के साथ अटैच होती है, इस पुल्ली के अंदर भी दोस्तों प्ले हो जाता है, उसके कारण भी हमारी मशीन के अंदर इस प्रकार से आवाज़ आती है। तो सब कुछ आपको चेक कर लेना है, इसकी पुल्ली तो खराब नहीं है, इसकी जो घाट है वो खराब तो नहीं है, इसका बेल्ट तो की बहुत ज़्यादा लूज तो नहीं है। तो सब कुछ आपको चेक करना है। तो अगर आपको ये सब मिलता है कि भाई कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, सापट भी ठीक है, मोटर की जो बेल्ट है ये भी सही है, सब कुछ ठीक है, तो आपको दोस्तों सीधे समझ जाना चाहिए कि इस मशीन का जो है कि गियर बॉक्स खराब हो गया है। और इसी के साथ आपको दूसरी मोटर को भी चला करके आपको देख लेना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये बहुत पहले इसके अंदर जो कि इस मोटर को चेंज किया था, और मोटर चेंज करते के साथ ही मैंने यहाँ पे एक देख सकते हैं ये सेफ्टी कवर लगा दिया ऊपर से, ताकि इसके ऊपर अगर सील लीक हो भी तो भी पानी ना जाए। तो कभी आप वर्क करते हैं, काम करते हैं वॉशिंग मशीन का, तो ये काम आप जरूर करें। तो इसके जो दोस्तों गियर बॉक्स खराब हो गया, हमें ये पता चला इतना सब कुछ चेंज करने के बाद में। आपकी मशीन के अंदर भी अगर इस प्रकार से दिक्कत आती है कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, आपके मशीन कपड़े लोड नहीं ले रही है, तो निश्चित है कि उसका जो कि गियर बॉक्स खराब हो गया है। तो गियर बॉक्स को चेंज करने के लिए आपको इसके जो पीछे का ये हिस्सा है पूरा का पूरा, इसको खोल करके बाहर निकालना पड़ेगा। उससे पहले दोस्तों इसके अंदर जो ये बेल्ट वगैरह लगी हुई है इसको आपको निकाल लेना है, ड्रायर का मतलब पानी निकालने वाला। और उसके बाद में जो ब्रेक का जो यहाँ पे एक और ब्रेक का बेल्ट लगा हुआ होता है दूसरा, आप देख रहे हैं जो है वहाँ पे साइड में से आता है, वो हमने निकाल दिया पहले, क्योंकि इसका ब्रेक सेट खराब हो गया था। तो इसको आपको
सब कुछ निकाल लेना है। उसके बाद में आपको इस मशीन का जो नीचे का कवर है उसको खोलने के बाद में आपको यहाँ से ये पेंच खोल करके इसको निकालना होगा, यानी लूज कर लेंगे तो आपका जो है कि ये मशीन का पीछे का कवर निकल जाएगा। क्योंकि दोस्तों इस मशीन के नीचे का ये पूरा का पूरा कवर निकाले बिना आप इसका गियर बॉक्स चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत ज़्यादा वो अंदर होता है। ठीक है, तो इसको दोस्तों हम इस तरह से देख सकते हैं, हमने इसके पेंचों को खोल लिया। खोल करके हम सारे जो हमने बेल्ट वगैरह थी या ड्रायर की जो मोटर का जो टंकी थी वो भी हमने यहाँ से निकाल लिया है लूज करके। तो इस तरह से आप भी निकाल लीजिए। और उसके बाद में आपको ये जो गियर बॉक्स आप देख रहे हैं इसके अंदर कुछ पेंच लगे हुए हैं, 6 पेंच लगे होते हैं, किसी में 8 होते हैं, किसी में 4 होते हैं, तो इसके अंदर 6 लगे हुए हैं। तो इन 6 पेंचों को हम जो कि पेचकस की सहायता से खोल लेंगे। ठीक है, और खोलने के बाद में आप इस तरह से कभी मत निकालिए कि पेचकस से निकाल रहे हैं, जोर लगा रहे हैं। इससे क्या होगा कि आपकी टंकी के अंदर छेद हो सकता है अगर थोड़ा सा भी अगर आपने ज़्यादा जोर लगा दिया। तो ऐसे में आपको क्या करना है, इसको इस तरह से पकड़ना है। ठीक है, ऐसे पकड़ना और हल्का सा हिलाएंगे तो आपका आराम से ये निकल जाएगा। पेचकस लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये गियर बॉक्स हमारा निकल गया है। अब हमें ज़रूरत है एक नया गियर बॉक्स की। ठीक है, क्योंकि ये ख़राब हो चुका है, इसके अंदर प्ले आ गई है, इसकी वजह से दिक्कत हो रही, इसमें आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा। तो ये हम नया लेकर के आएंगे, मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो चलिए ले आते हैं इसको नया है। और इसको आप देख सकते हैं इसके अंदर जो ये जंग लगा हुआ नीचे से, जब नया लेकर आते हैं तो पुल्ली समेत इसको ले आइए, नहीं तो आपको खोलने में बहुत ज़्यादा मतलब दिक्कत होगी, परेशानी होगी। और आपको ध्यान देना यही है कि ये जो चौरस टाइप में है तो चौरस टाइप में ही आपको गियर बॉक्स लाना है। कोशिश कीजिए कि सैंपल लेकर के जाएँ, कभी भी जाएँ वॉशिंग मशीन का कोई भी स्पेयर पार्ट्स लेने के लिए तो सैंपल लेकर के जाएँ, वहाँ पर दिखा करके ले आएँ। तो हम भी जा करके इसको दिखा करके लाएंगे, सेम टू सेम नाप करके सब कुछ हर तरफ से। तो देख सकते हैं हम लेके आ गए हैं अपने ये गियर बॉक्स को दुकान से। और दोस्तों बहुत लोग पूछेंगे कि आप ये गियर बॉक्स कितने का लेकर के आए, कितने का लगाना चाहिए हमें कस्टमर को। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जितने का भी गियर बॉक्स आता है इससे आपको 3 गुना आपको एक्स्ट्रा पैसे लेना होता है। ऐसा इसलिए कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि कई बार क्या होता है कि ये इसकी जो गियर बॉक्स होते हैं या कोई भी स्पेयर पार्ट्स होता है, मोटर को छोड़ करके किसी की भी वारंटी नहीं होती है। मान लीजिए बीच में 2-4-10 दिन के अंदर खराब हो गया ये, तो कस्टमर हमें दोबारा पैसे तो देने से रहा। इसलिए हमें सब कुछ सोच करके चलना पड़ता है, अपना सर्विस चार्ज, अपना किराया है, और कम से कम इसको हम 2 बार ला करके चेंज कर सकें किसी का है, क्योंकि एक बार में नहीं चला दूसरी बार हमें लगाना ही पड़ेगा, पैसे तो देगा नहीं। तो ये सब सोच करके हमें कम से कम 3 गुना पैसा बताना चाहिए कस्टमर को, साथ में सर्विस चार्ज भी हो, और जो आपका मतलब खर्चा है पेट्रोल वगैरह लाने में लगता है वो सब आपको निकाल लेना है इसी में से। तो देख सकते हैं हमारी इसकी फिटिंग अच्छे से हो गई है, बारी बारी से सारे पेचों को हमें लगा लेना होता है। और लगाने के बाद में दोस्तों आपको सिंपल क्या करना है कि जैसे ये जो किनारा है आपको फिटिंग कर देना है इसके पीछे के बॉक्स को, तो ये किनारा उसके अंदर बिल्कुल अच्छे से फिट होना चाहिए, इसके अंदर जाना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से इसको आप फिट कर लीजिए। और जहाँ पे थोड़ा सा लगता है फंस जाता है वहीं पे आपको सबसे पहले इसके ऊपर के हिस्से में पेंच लगा देना है, अच्छे से टाइट कर देना है ताकि ये निकलने ना पाए। उसके बाद किनारे किनारे के पेंचों को भी आपको लगा देना है। तो दोस्तों पेंचों को कसने के बाद एक ही बात को आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर से कोई वायर आपके जहाँ पे ये फिटिंग कर रहे हैं किनारे में कहीं बाहर ना निकली हो, नहीं तो इसके अंदर करंट कई बार कट जाता है जिसकी वजह से दिक्कत आ जाती है। तो पेंच हमारे कस गए हैं। अब आपको इसकी बेल्ट को दोस्तों लगाना है। बेल्ट लगाने का तरीका यही है दोस्तों, अगर आप बड़ी वाली पुल्ली पे पहले लगा लेंगे, मोटर पे लगाएंगे तो ये नहीं चढ़ेगा, इसलिए आप पहले मोटर वाली पुल्ली पे लगाइए, उसके बाद बड़ी वाली पे लगा करके कुछ इस तरह से इसको घुमा दीजिए, बहुत आराम से ये चढ़ जाता है। ठीक है, उसके बाद आपको मशीन को ऊपर कर लेना है, सीधा कर लेना है, और उसके बाद ड्रायर के टैंक को इसके अंदर सेट करना है, जो कि हमने निकाल दिया था, आपने देखा था। तो इस ड्रायर के टैंक को सेट करने का तरीका यही दोस्तों, सबसे पहले एक बंदे को ऊपर से बोलना है कि इसको खींच के रखिए ऊपर की तरफ में, और उसके बाद आप नीचे से क्या कीजिए कि इसके जो एक घाट होता है उस घाट को इस नट के आगे, जहाँ पे आपको नट को आगे करके और घाट को भी आगे करके इसके अंदर इस तरह से फंसा देना होता है, और ऊपर से बोल दीजिए उसको कि दबा दे। ठीक है, जब वो दबा देगा उसके बाद आप उसको बोल दीजिए छोड़ दे, और उसके बाद आपको क्या है प्लास से या किसी भी मतलब जो गोटी होती है उससे, जो आपकी चाबी होती है उससे आप इसको अच्छे से टाइट कर दीजिए, लूज ना रहने पाए। और उसके बाद दोस्तों कोई भी काम करते हैं, चाहे ऊपर का टाइमर बदलते हैं, चाहे कुछ भी करते हैं, तो इसको आपको खोल लेना चाहिए, और खोलने के बाद वापस से जब इसको पैक करते हैं तो जरूर इसको लगा दें। नहीं तो क्या होता है अक्सर मिस्त्री लोग ये गलती करते हैं कि इसको सब कुछ कर देते हैं और पता चला कि इसके जो ये बेल्ट है इसको लगाया नहीं, पानी को निकालने का ये बेल्ट नहीं लगाते, जिसकी वजह से कि दोबारा उनको कस्टमर के घर पे आना पड़ता है। तो इस तरह से आप लोग इसको फिट कर लीजिए अच्छे से, और उसके बाद इसकी चेक भी कर लीजिए इस तरह से घुमा के, क्या आपका ये वर्क कर रहा है कि नहीं है। आपको घुमाने के बाद में ड्रायर का ये पॉइंट इसको ऊपर आना चाहिए। ठीक है,
नो घुमाने पे। और उसके बाद आपको पल्सेटर को इसके अंदर फिट कर लेना है। पल्सेटर फिट करने से पहले दोस्तों इसके अंदर एक वार्सल निकलती है, उस वार्सल को आपको इसके अंदर फिट करना है। और वार्सल लगाने के बाद में उसके बाद आपको ये पल्सेटर को इसके ऊपर रख करके आपको नीचे दबा देना और उसकी पेच जो हमने खोला था इसको 8 नंबर गोटी से अच्छे से टाइट कर देना। किसी में दोस्तों पेचकस से भी टाइट हो जाता है, पेचकस का पेच भी होता है, और किसी किसी में ये चाबी और पेचकस दोनों वाला होता है। तो जिससे भी हो उसको आपको अच्छे से टाइट कर देना है, उसको लूज नहीं छोड़ना है, क्योंकि इसी के ऊपर आपके कपड़े धुलते हैं। तो देखिए पहले वाले में प्ले था, लेकिन इसके अंदर बिल्कुल भी प्ले नहीं है और ये पूरी तरह से ये स्मूथ तरीके से घूम रहा है। चलिए आपको ये हम पैक करके दिखाते हैं और साथ ही आपको इसको हम चला करके भी दिखाते हैं। तो दोस्तों इसकी लाइट हमने दे दिया है, देखिए हमने टाइमर घुमाया है। अब देख सकते हैं किस तरह से ये चल रहा है। पहले ये कांपते हुए चलता था, लेकिन इस समय दोस्तों ये पूरी स्मूथ तरीके से चल रहा है। वो क्या था, ऐसे कांपता था ऐसे ऐसे, लेकिन इसमें ऐसे कुछ नहीं है। ये बिल्कुल स्मूथ तरीके से चल रहा है। तो इसी प्रकार से अगर आपके पास भी किसी भी कंपनी का मशीन है, वॉशिंग मशीन है, उसका गियर बॉक्स खराब हो जाता है तो उसको आप इसी प्रकार से चेंज कर सकते हैं, इन सावधानियों का ध्यान रखते हुए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम।